वालेकुम जी, वेलकम हो गया आपका मेरी न्यू वीडियो में। तो गाइस आज की वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है और रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे किसी ने ये कमेंट्स किया था स्नेजिंग चैलेंज का, तो मैंने सोचा आज मैं यही वीडियो बना लेती हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी यूट्यूब प्रोग्राम से रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो में कोई हार्श डेंजर चीज़ शामिल नहीं होती, ना ही सेक्सुअल कॉन्टेंट होता है। सिर्फ व्यूवर्स को एंटरटेन करने के लिए, सोशल अवेयरनेस के लिए ऐसी वीडियोस बनाती हूँ। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट जी। तो गाइस मेरे पास ये है एक पत्ता सूखा हुआ, इसको मैं अपने नाक के अंदर करूंगी और फिर देखती हूँ मुझे कितनी शीखें आती हैं। वैसे ना पहले मैं करती होती थी ऐसे, छोटे होते करती थी, मुझे बड़ा शौक होता था नाक के अंदर मार के ना फिर शीख आती थी और अजीब सा पता नहीं क्या। लेकिन अब तो खैर बहुत अरसे तक मैंने नहीं किया। आज ये इन्होंने कहा तो मैंने सोचा ट्राई करती हूँ फिर से क्या होता है। बचपन में किया था, बड़े होके करके देखते कितना मजा आता है। चले करती हूँ ट्राई। वैसे अब तो मैंने अभी 5 मिनट लग गए तो मुझे नाक में खारिश होने लग गई। चलें जी करते हैं। पता नहीं आएगी शीख कि नहीं। पहले भला मैं क्यों करती थी मैं बताऊँ आपको। है ना, एलर्जेंसी करे मेरी अम्मी को, अम्मी भी होती थी तो अब तो अम्मी फोत हो गई हैं। तो मैं ना इसलिए करती थी कि मेरी जैसे कि वो बहाने लगाते थे ना बच्चे, बचपन में बहाने लगाते, तो मेरा ये होता था मैं नाक के अंदर मार के ना तो शीखी बहाने लगी। फिर कहती थी मेरी तबीयत खराब है, मैंने कुछ नहीं करना, ये मैंने नहीं जाना, ये मैंने स्कूल नहीं जाना है, ऐसे बस ये बहाने। लेकिन अब कभी सोचा नहीं था कि चैलेंज भी ऐसा वाला होगा। चले जी। चला जा चला जा, कहाँ लगेगा। Oh my God, इस तरफ करती हूँ। कितनी बार करूँ वहाँ पे शीख आ जा। अरे गाइस डर भी लगता है कहीं आगे ना कहीं लग जाए। डर डर के अंदर करूँ। अरे नहीं आई, वापस चलेगी वापस। लगा ऐसे रहा जैसे आ जाएगी भी। आए आंखों में पानी। अच्छा मैंने इस तरफ किया। आए उपसल्ला, ऐसे लग रहा है मुझे फ्लू हो गया। पता लगे मुझे फ्लू हो जाए सच्ची में। चैलेंज के चक्करों में, अल्लाह ना करे। बहुत बुरा होता है भाई जब फ्लू लगता है, तो ये नाक सारा बंद हो जाता है और इतनी दर्द होती है। मुझे तो बहुत बुरा फ्लू होता है। वैसे तो मुझे होता नहीं, जब हो जाए तो बड़ा बुरा होता है। मेरे नाक में दर्द, सिर में दर्द, बुरा हाल। ओरिजिनल वाला हो तो फिर ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये तो मैं खुद आजा निकल क्या बन गाइस बस एक बार और ट्राई कर लेती हूँ बस। और नहीं, आंतरें हिल गई, अंदर की हड्डियाँ नाक की निकल गई।
अरे आ नहीं रही, जल्दी आ जा। लास्ट आ जा बस एक बार। मेरा अंदर ज्यादा करने की भी डर लग रहा है। बस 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 ओडी। आई उप्स, बस इतना ही और नहीं हो सकता। दाग सच्ची में बहने लग गया। तो गाइस आई होप आपको ये वीडियो बहुत बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी कर दें, कहीं ना कहीं ज़रूर शेयर किया करें। ओके, और अगर आप भी ऐसी कस्टम वीडियो बनवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरे फेसबुक पेज का लिंक है, वहाँ जाए, उसको फॉलो भी कर ले, वहाँ मुझसे लिंक करें कस्टम वीडियो के लिए। देखा मेरी आवाज़ कैसी होगी, जैसे मुझे सच्ची में फ्लू हुआ होता है। अब ये थोड़ी देर तक सही होगा। तो मिलते हैं एक न्यू अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।